अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़रीदा इकबाल और आप देख रहे हैं इंडियन देसी किचन। आज हम बताएंगे आपको फेफड़ों में कफ जो जमा हो जाता है उसको बाहर निकालने का एक बहुत ही बेहतरीन नुस्खा। अगर ये नुस्खा आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। अब मैं बताती हूँ कि नुस्खा है क्या। ये बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है, बहुत ही अच्छा नुस्खा है और इसमें आपके पैसे भी खर्च नहीं होने वाले ज़्यादा, बहुत थोड़े से पैसे लगेंगे। आपके जो कफ जमा हो गया है फेफड़ों में वो बिल्कुल बाहर निकल जाएगा, आपके फेफड़े बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे और आपको बिल्कुल शुद्ध हवा, साफ़ हवा आपके फेफड़ों में अंदर जाने लगेगी। तो आजकल लोग ज़्यादा परेशान हो रहे हैं इस चीज़ से, उनको नज़ला हो रहा है, खांसी हो रही है और बुखार आ रहा है। तो खांसी होने के बाद में फिर ऐसा होता है खांसी जा ही नहीं रही है, वो परेशान है लोग, हम क्या करें। हर वक्त खांसी आती रहती है। तो वो आती किस वजह से है, वो यही वजह है कि आपके फेफड़ों में कफ जमा हो गया है, वो बाहर नहीं निकल रहा है, तो उस वजह से आपको खांसी आती रहती है। तो आपको ये कफ बाहर निकालना है, उसी के लिए नुस्खा है ये। आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह पहले दिन से ही इतना फ़ायदा होगा आपको कि आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और आपको ये नुस्खा बस 2-3 दिन इस्तेमाल करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना, और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अब जो ये बुखार चल रहा है, खांसी है, नज़ला है, लोग ज़्यादा परेशान हैं, तो इसका पहले दिन से इलाज करना चाहिए। इलाज क्या है, बहुत ही आसान सा इलाज है। आपको क्या करना है, आपको अपने घर में कच्ची हल्दी कच्ची नहीं, गांठों वाली हल्दी लानी है। जो गांठों वाली हल्दी होती है, सूखी हल्दी, उसको घर पे लाकर और उसको पीस कर रखना है। मिक्सी में पीस लीजिए या हमदस्ता हो, किसी में पीस सकते हैं आप। उसको आप पीस कर अपने घर पर रखिए। हर वक्त आपके घर में वो हल्दी होनी चाहिए। और जैसे ही आपको नज़ला, बुखार या खांसी होता है तो आपको 1 कप गर्म पानी करना है। बहुत तेज़ गर्म पानी जो होता है, उस गर्म पानी में आपको 1/4 चम्मच हल्दी डालनी है और उसको इस तरह से पीना है जैसे चाय पीते हैं, धीरे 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 करके। उसे सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम पीजिए आप, तो इंशाल्लाह आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और आपकी परेशानी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप हल्दी का इस्तेमाल करना सीखिए कि आपकी जो भी परेशानी है, ये नज़ला, खांसी, बुखार, ये आपको कभी हुआ ही नहीं करेगा। इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक रहेंगे। और अपने घर में औरों को भी इस्तेमाल कराइए और आपके जो रिश्तेदार हैं उनको बताइए इसके बारे में, हल्दी के बारे में। हल्दी बहुत ही अच्छी चीज़ है, लेकिन आज जो मैं बता रही हूँ आपको, ये फेफड़ों में जो कफ जमा हो जाता है उसके लिए बता रही हूँ। इंशाल्लाह ये भी आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आपकी परेशानी जो है बिल्कुल दूर हो जाएगी। आप भाई इसको इस्तेमाल करना। और हल्दी का जो बता रही हूँ उसको तो आप घर पर रखिए, ये बहुत सारी चीज़ों में काम आती है हल्दी। आप कोई भी और गोली ना लें, टैबलेट ना लें, बस इसको इस्तेमाल करना। देखिए अब मैं बताती हूँ आपको। ये अदरक हर घर में होता है, ऐसा नहीं किसी घर में नहीं होता। ये अदरक को मैंने धो लिया है और ये हमें 1 गिलास चाहिए दूध अगर देसी गाय का हो तो ज़्यादा अच्छा, और अगर नहीं है तो आप भैंस का दूध भी ले सकते हैं। तो अब आपको मैं बताती हूँ इसका नुस्खा किस तरह से तैयार किया जाएगा। ये अदरक को हमें 10 ग्राम अदरक लेना है, देखिए इस तरह से इसे काट लेना है। ये मैंने काट लिया है। अब हमें इसे छील कर इसे अच्छी तरह से कूट लेना है। कूट लीजिए या कद्दूकस कर लीजिए, कुछ भी जैसे भी आपको सही लगे वो आप कर सकते हैं। देखिए इतना बड़ा टुकड़ा लेना है। अब ये मैंने इसको पहले ही कूट कर रखा हुआ है। इसको बनाने में, नुस्खे को बनाने में कोई भी परेशानी नहीं, बहुत ही आसान से तरीके से बन जाता है। देखिए ये कूट लिया है मैंने, इसको चकले बेलन से कूट लिया है। इसको कोई ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, तो इतना ही अदरक इस्तेमाल करना है हमें। और ये 1 गिलास दूध है। अब किस तरीके से बनेगा ये बता देती हूँ आपको। देखिए एक भगोना लेना है, इसमें ये 1 गिलास दूध जो है वो इसमें डाल लेना है। और इसमें जो अदरक हमने कूटा हुआ है, इस अदरक को डाल लेना है और इसको इतना पकाना है कि इसका अर्क इसके अंदर निकल जाए। भाई इसका अर्क निकल जाएगा तो ये समझ लीजिए कि हमारा नुस्खा तैयार हो जाएगा। बस उतना ही काम करना है। और आप इसे जब इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह आपके फेफड़े बिल्कुल ही साफ़ हो जाएंगे, आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, जो काफ़ी दिन से, महीनों से नहीं जा रही, वो इसके इस 3 दिन के इस्तेमाल से बिल्कुल ठीक हो जाएगी, जड़ से ख़त्म। तो देखिए मैंने पका लिया है इसको धीरे धीरे आंच पे, कम से कम 5 मिनट पकाया है, बहुत ही हल्की आंच पर।
ये पक के तैयार हो चुका है। इसमें इसका अदरक का रस निकल चुका है जो निकालना था। अब हमें इसे थोड़ा हल्का ठंडा करके एक गिलास में कर लेंगे, और एक गिलास में करने के बाद में इसे रात को सोते वक्त पीना है, इतना ध्यान रखना है, रात को सोते वक्त पिएं इसको। और जो ये अदरक है इसको फेंकना नहीं है, इसको भी धीरे धीरे चबाकर खा लेना है। तो आपको पहली रात में ही इतना सुकून मिलेगा, आप कहेंगे कि हाँ कितना अच्छा नुस्खा बताया है, बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है, आप इसको इस्तेमाल कीजिए इंशाल्लाह। और बच्चों को अगर देना है, बच्चों को खांसी हो रही है तो बच्चों को इसे जो अदरक मैंने बताया है इसे चौथाई अदरक लीजिए, वो दीजिए। थोड़ा अगर बड़ा बच्चा है जैसे 8-10 साल का है तो उसे आधा अदरक दीजिए इसमें से, उसे छोटे बच्चे को चौथाई दीजिए। तो ये फ़ायदा ही फ़ायदा करने वाला है इंशाल्लाह। आप इसको रोज़ रात में पीजिए, 3 दिन तक पी लीजिए, इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे आप। और औरों को बताइए जिससे और लोगों को परेशानी है उनकी परेशानी भी दूर हो। और कच्ची हल्दी जो बताई है मैंने उसका इस्तेमाल ज़रूर करें। मेरी वीडियो है और मैंने हल्दी के बारे में उसमें बताया हुआ है, आप वो वीडियो देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लगी है। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।